तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप वीवो वी 40 प्रो 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मीडिया वॉल्यूम, देन यहाँ पर ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन दिया है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज हो जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको अपने फ़ोन में कहाँ पर देखने को मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ वह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी साउंड इंक्रीज हो जाता है। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा ऑडियो बूस्टर, इस सेटिंग को भी ऑन कर देना। ये आपके साउंड को बूस्ट करने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। अब साउंड क्वालिटी यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सुपर ऑडियो पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर कॉपी ऑप्शन मिल जाएगा, स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक, तो आपको नॉर्मल स्मार्ट पर कर देना है, इससे भी आपका साउंड बहुत ही बूस्ट रहता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। इस सेटिंग को करने के बाद चलिए मैं आपको बैक आकर तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। यहाँ पर ऊपर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। आपको मोनो ऑडियो लिख के ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग आ जाएगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, लेकिन ये आपके साउंड को इंक्रीज को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। तो इस सेटिंग को भी आपको कंप्लीट कर देना है। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर नीचे अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको इसमें नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको इसमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम करके। यह सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है आपके वीवो वी 40 प्रो 5G फ़ोन का। तो यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इस सेटिंग को भी आपको ऑन कर लेना है। अब आपका स्पीकर फटा हो, चाहे साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तब भी ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 3 से 4 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। और दोस्तों, यदि आप अपन वीवो वी 40 प्रो 5G उनको फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।